हेलो दोस्तों, मेरा नाम विश्वास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों तो ये वीडियो मैं अपने व्यूवर्स के कमेंट्स के ऊपर नहीं बना रहा हूँ, बल्कि ये वीडियो मैं अपने व्यूवर्स के लिए बना रहा हूँ। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होने वाली है। दोस्तों, अगर आप एमटीबी साइकिल पर बैठे हैं और काफ़ी स्पीड में साइकिल चला रहे हैं और आपके सामने गड्ढा आता है और आप ब्रेक लगाते हैं, ब्रेक लगाते ही आपकी जो बॉडी है वो आगे की तरफ झुक जाती है और जो शॉक अब्जॉर्बर है गड्ढे में जाते ही नीचे की तरफ दबता है। और अगर शॉक अब्जॉर्बर नीचे दब गया और ऊपर नहीं आया, रिलीज़ नहीं हुआ स्प्रिंग, तो आपका एक्सीडेंट तय है। दोस्तों, स्ट्रेट हैंड बाइसाइकिल्स में ऑलरेडी आपकी बॉडी आगे की तरफ ऐसे झुकी रहती है, ब्रेक लेने पे और झुक जाती है और शॉक अब्जॉर्बर जब नीचे जाता है तो और झुक जाती है आगे। ज़रूरत से ज़्यादा आगे की तरफ झुकने की वजह से ही एक्सीडेंट्स हो जाते हैं। दोस्तों, हमें पता नहीं होता कि ये शॉक अब्जॉर्बर कब धोखा दे दे, इसलिए सही समय पर इसका मेंटेनेंस बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये साइकिल मैंने 30 अक्टूबर 2021 में लिया था और अभी ये जाम हुआ है 30 जुलाई को। तो दोस्तों, करीब 9 महीने हो गए अब जाके इसका शॉक अब्जॉर्बर जाम हुआ है। और जब इसका शॉक अब्जॉर्बर जाम हुआ है तो एक्सीडेंट भी हुआ है, और एक्सीडेंट करण का हुआ है दोस्तों। तो करण को काफ़ी चोटें आई। ये करण का कैमरा है जो उन्होंने अपने चेस्ट में लगाया था, तो यहाँ भी चोट लगा है काफ़ी। तो कैमरा में आपको दिखा देता हूँ नज़दीक से, आप देख सकते हैं। ये देखिए कैमरे की हालत देखिए। तो दोस्तों, करण जहाँ पर गिरे, शुक्र है वहाँ पर कोई गाड़ी नहीं थी। अगर अगल बगल से गाड़ी आती तो बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। तो दोस्तों, मैं नहीं चाहता कि ऐसी घटना या एक्सीडेंट किसी और के साथ घटे। तो दोस्तों, इसलिए मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास ऐसी साइकिल है शॉक अब्जॉर्बर वाली, या आपने नई खरीदी ऐसी साइकिल, तो नई साइकिल भी लेने के बाद कम से कम 4 महीने बाद इसका शॉक अब्जॉर्बर का मेंटेनेंस कर लीजिए या करा लीजिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं शॉक अब्जॉर्बर का मेंटेनेंस कैसे करते हैं ये बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप चाहें तो आप अपने बाइसाइकिल के शॉक अब्जॉर्बर का मेंटेनेंस खुद भी बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, लेट्स गेट टू वर्क। दोस्तों, सबसे पहले हम दोनों साइड के ब्रेक और शिफ्टर को निकाल लेंगे। ब्रेक और शिफ्टर को खोलने के लिए आपको लगेगी 5 mm की अलंकी। 5 mm की अलंकी से आप इन्हें लूज़ करके बाहर निकाल लीजिए। इन्हें हम निकाल लेते हैं। दूसरे साइड का भी वैसे ही निकाल लेंगे। दोस्तों, हैंड ग्रिप मैंने पहले से निकाला हुआ था। तो अब हम हैंडल का जो ऊपर वाला हिस्सा है उसको 6 mm की अलंकी से लूज़ करेंगे। इसको पूरा लूज़ करके नहीं निकालेंगे, इसको थोड़ा लूज़ करेंगे, बस इतना ही। दोस्तों, अब हम हैंडल को मूव करके बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हम बॉटम पाने की मदद से ये वाला नट लूज़ करके निकाल लेंगे। दोस्तों, अब हम मंकी प्लायर की मदद से ये वाला सर्कुलर नट लूज़ करके निकाल लेंगे। उसके बाद जो गोलियां हैं उन्हें हम बाद में निकाल लेंगे। सबसे पहले हम शॉक अब्जॉर्बर को बाहर निकाल लेते हैं। शॉक अब्जॉर्बर तो बाहर निकल चुका है, लेकिन व्हील अभी लगा हुआ है इसमें। तो व्हील को हम क्या करेंगे, 14-15 का ओपन स्पैनर लेंगे 14-15 का, और व्हील को बाहर निकाल लेंगे। तो अब हम 15 के ओपन स्पैनर से नट्स को लूज़ कर लेते हैं और बाहर बस उसको भी निकाल लेते हैं हम। तो अब हम दूसरे साइड का भी नट लूज़ करके निकाल लेंगे बाहर। तो इसे लूज़ कर लेंगे। दूसरी साइड का भी वहाँ से। दोस्तों, अब जो शॉक अब्जॉर्बर है वो फ्री हो चुका है। अब हम उसे बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, अब ये बाहर आ गया। दोस्तों, शॉक अब्जॉर्बर के दोनों साइड्स में ये रबर के कैप्स है, इन्हें हम हाथ से निकाल लेंगे। ये कुछ ऐसे निकल जाएंगे और ये इधर का जो ये भी निकल जाएगा। शॉक ऑब्जर्वर को पूरी तरह से खोलने के लिए और इसका मेंटेनेंस करने के लिए हमें एक 6 mm की अलंकी लगेगी, लेकिन ये जो 6 mm की अलंकी है ये काफ़ी छोटी है, ये इसमें नहीं जा सकती। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एक 6 mm की ऐसा बड़ा वाला अलंकी लेना पड़ेगा या कुछ जुगाड़ बनाना पड़ेगा इस टाइप का, इससे हम खोल सकते हैं। तो लंबे वाले अलंकी से
हम शॉक ऑब्जर्वर को खोलकर फ्री कर लेते हैं। दोनों साइड का लूज कर लेते हैं हम। दोस्तों 6 mm की अलंकी से हमने दोनों साइड्स का जो बोल्ट है शॉक ऑब्जर्वर का वो लूज कर लिया है। अब हम इसको बाहर निकालेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये आ गया बाहर। तो दोस्तों दोनों बोल्ट बाहर आ चुके हैं और शॉक ऑब्जर्वर आप देख सकते हैं आधा हिस्सा बाहर आ चुका है। अब रह गया इसमें का स्प्रिंग, तो उसको भी निकाल लेंगे। तो दोस्तों शॉक ऑब्जर्वर को इस वाले हिस्से को हम उल्टा करके ठोकेंगे, तो ठोकने की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ये तो ऐसे ही बाहर आ गया। और इस साइड का तो अभी आया नहीं, इस साइड का भी थोड़ा ठोकते हैं। हाँ आ गया इस साइड का भी बाहर। तो दोनों स्प्रिंग भी बाहर आ गए। तो ये जो शॉक ऑब्जर्वर है, तो ये अंदर का जो हिस्सा है दोनों होल का, तो इसको हम कपड़ा से क्लीन कर लेंगे अंदर रॉड डाल के प्रॉपरली। और ये जो है यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी डस्ट कचड़ा लगा हुआ है, इसको भी हम क्लीन कर लेंगे डीजल से, केरोसिन से, जो आपके पास सुविधा हो, ठीक है। और जो स्प्रिंग है इसको भी हम क्लीन कर लेंगे प्रॉपरली, एकदम नीट एंड क्लीन करके इसको ग्रीजिंग कर लेंगे। उसके बाद हम लगाएंगे फिर से जैसा ये था। तो दोस्तों डीजल से या केरोसिन से या मिट्टी का तेल भी बोलते हैं, उससे हम इसकी क्लीनिंग कर लेंगे। स्प्रिंग और जितने भी पार्ट्स है, बोल्ट्स वगैरह हैं, सबको हम अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे। उसके बाद हम इसको फिर से जैसे हमने निकाला था वैसे बैठा देंगे। तो दोस्तों हमने सभी पार्ट्स को अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम ग्रीस लगा लेंगे, स्प्रिंग में भी थोड़ा और इस पार्ट पे भी। तो दोस्तों स्प्रिंग्स पे भी ग्रीस लगा लेंगे ताकि इसमें रस्ट ना पकड़े, रस्ट यानी जंक। दोस्तों शॉक ऑब्जर्वर की इस पार्ट में भी ग्रीस लगा लेंगे थोड़ा, यहाँ यहाँ इस जगह और यहाँ टॉप में। तो दोस्तों हमने इसके 2 स्प्रिंग्स और 2 बोल्ट्स टाइट कर लिए साइड के। अब हम इसका मूवमेंट चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका मूवमेंट प्रॉपरली हो रहा है। तो दोस्तों अभी हमने शॉक ऑब्जर्वर लगा दिया है, लेकिन लगाते समय हमें एक चीज़ का ध्यान देना है कि आप देख सकते हैं यहाँ कि ये टच है। तो अगर आप लगाते हैं और यहाँ गैप रहता है दोनों साइड में यहाँ, तो वो गलत है, गैप नहीं रहना चाहिए। अगर गैप है तो यहाँ आप वॉशर्स दे सकते हैं, उसके बाद टाइट करें। अगर यहाँ गैप रहेगा और आप बाहर से टाइट करेंगे तो यहाँ ये शॉक ऑब्जर्वर जाम चलेगा, आपका यहाँ प्रॉब्लम आएगा। तो दोस्तों अब हम शॉक ऑब्जर्वर को प्रेस करके चेक करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अब ये प्रेस हो रहा है, ये देखिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और भी ऐसी वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।